Welcome to our YouTube channel program, Guru Mantra, Siksha Ka Granth. All right. Many students requested me to make a video on time management, that ma'am, basically how can we manage the time in the exam and how can we attempt the maximum number of questions during that 3 hours of duration. So see guys, the things are very simple, but still jitni bar hum exam dete hain utni bar hum kuch naya seekhte hain, right? Jo second time ya third time attempt de rahe honge, they know ki unhone kahan mistake ki thi last time, so they should remember some of the things in their mind that don't repeat those mistakes once again, right? Because see, chance to aapko dobara mil raha hai, twice in a year जो है exam conduct हो रहा है, but उसके साथ साथ बहुत और सारी चीज़ें भी जा रही हैं, right? Time जा रहा है आपका, बार बार मेहनत करके आप frustrated भी हो रहे हैं, बार बार पढ़ के वही चीज़ें frustration भी होती है, right? And many more things are there, right? जैसे जैसे समय बीतता जाता है चीज़ें ultimately ख़राब ही होती हैं, ख़राब in the sense responsibility जो है वो increase होती जाती है, right? So this is the best time, आप clear कीजिए इस exam को, don't wait for the next chance, right? And don't repeat the mistakes once again. For the first time holders, for the first time जो बच्चे attempt कर रहे हैं या देने जा रहे हैं exam को, please जो मैं आपको बातें बताऊंगी, please keep those things in your mind very clearly. Alright, here is a very nice quotation that is written regarding time. The key is not spending time, but in investing it. आप busy हो, that is fine. But उस busy में क्या productive चीज निकल कर आई, that makes sense, right? So time spend करना is not a big deal, but आपने उसको कैसे आपने invest किया, कैसे उसको productive बनाया, that makes sense, right? So इस video में हम वही देखेंगे with regard to NET exam, that how can you manage those 3 hours. Alright, here is a very first and crucial thing. You should know the proper format of the exam. Aap exam dene ja rahe hain, uska proper format aapko pata hona chahiye, right? Kitne sections hain, kitne total number of questions hain, and among those total number of questions, how many can you attempt and what are the marks related with that questions, right? Number of questions. So basically, if we talk about CSIR NET exam, there are three sections, A, B, C. A section is general aptitude section. B is, B mein jo hai direct questions jo hai puche jate hai related to the whole syllabus. And section C is somewhat analytical kind of section, जिसमें एक्सपेरिमेंटल क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जाते हैं. 203 स्टेप्स जो हैं, पूरा स्टेटमेंट होता है एंड फ्रॉम दैट स्टेटमेंट यू हैव टू अंडरस्टैंड द थिंग्स एंड आंसर अकॉर्डिंगली. सेक्शन ए में टोटल 20 क्वेश्चंस हैं. उन 20 क्वेश्चंस में से यू कैन अटेम्प्ट 15 एंड ईच क्वेश्चन कैरी 2 मार्क्स, सो टोटल इट इज़ अ 30 मार्क्स. सिमिलर विद द केस ऑफ सेक्शन बी, देर आर टोटल 50 क्वेश्चंस. Among those 50 questions, you can attempt 35 questions. See, कई बार क्या होता है, हमें बहुत ज़्यादा questions भी आते हैं. 35 जो जो गलतियाँ बच्चे करते हैं या ये जो जो चीज़ें मैंने experience की हुई हैं खुद से, so वो चीज़ें भी मैं आपको बता रही हूँ कि ऐसा होता है literally. अगर हमें for example 35 से ज़्यादा questions आते हैं, अरे वाह, हमें तो 36, 30, 40 questions आते थे section B में से. So ज़रूरी नहीं है कि आप अपना time उनको बिकॉज सॉल्व करने में तो टाइम लगेगा ना. 35 क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट कर दिए और क्वेश्चंस आते हैं, आप उनको भी सॉल्व करने बैठ गए, उसकी ज़रूरत ही नहीं है, बिकॉज 35 इज़ मोर देन सफिशियंट, राइट? और 35 के ही आपको मार्क्स मिलेंगे. अगर आपने ओवर अटेम्प्ट किया, यू विल नॉट गेन एनीथिंग, फाइन? सो कॉन्फिडेंस में, खुशी में, अरे वाह कि मुझे इससे ज़्यादा आता है, डोंट गो फॉर दोज क्वेश्चंस, राइट? जितना आपको बोला गया है, स्टिक टू दैट लिमिट ओनली. सेक्शन बी में भी ईच क्वेश्चन इज ऑफ 2 मार्क्स एंड टोटल इट इज़ ऑफ 70 मार्क्स.
Section C, the most crucial one and the most advantageous one. 75 questions are mein sirf aapko 25 question, 25 questions you can attempt and you should attempt, right? And each question carry 4 marks and total it is of 100 marks. Total exam 200 marks ka hai and a huge choice is there specifically in section C, right? So proper format jo hai apne mind mein rakhna, उसी अकॉर्डिंग आपको प्रिपरेशन करनी चाहिए और उसी ही अकॉर्डिंग वहां पर आपको एग्जाम जो है वो देना चाहिए. ऑलराइट, हियर इज अ स्ट्रेटजी जिसे आप जो अगर अडॉप्ट करते हैं देन यू फॉर श्योर यू कैन गो फॉर मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस एंड यू कैन स्कोर रियली वेल. राइट, फर्स्ट ऑफ ऑल टारगेट सेक्शन सी फर्स्ट. सी हर किसी की अपनी अपनी स्ट्रेटेजी होती है, हर कोई आपको कुछ ना कुछ अच्छी बात बताएगा, बट लॉजिकली और साइंटिफिकली जो चीज़ें हैं मैं आपको वही बता रही हूँ. देखो सेक्शन सी आपको फर्स्ट अटेम्प्ट करना है, उसके पीछे बहुत सारे रीजंस हैं. पहला रीज़न क्या है कि सेक्शन सी सबसे ज़्यादा मार्क्स कैरी किए हुए हैं. ईच क्वेश्चन इज ऑफ 4 मार्क, राइट? सो आपको सेक्शन सी पहले ही करना है. सेकेंड थिंग क्या है कि आप स्टार्ट करते हैं जब पेपर, तब क्या है कि बहुत सारा आपके अंदर कॉन्फिडेंस है और बिल्कुल फ्रेशनेस है, फ्रेश माइंड से चीज़ें जो हैं स्टार्ट कर रहे हैं, मीन्स गलती की जो है वो गुंजाइश कम है. फाइन, प्लस सेक्शन सी के लंबे लंबे क्वेश्चंस हैं, उसमें से छोटे क्वेश्चंस निकल कर भी आएंगे. इंटरलिंक आप जब चीज़ों को करोगे तो छोटी चीज़ें अपने आप निकल कर आएंगी. फाइन, सो सेक्शन सी आपको पहले अटेम्प्ट करना है. नेक्स्ट थिंग इज दैट कि आपको उसमें से ह्यूज चॉइस मिली हुई है. देखो 75 में से 25 क्वेश्चन करने हैं, दैट इज़ वेरी फाइन, बट उन 25 क्वेश्चन को आपने चुनना भी तो है, राइट? यू हैव टू चूज द क्वेश्चंस वेरी वाइजली. आप जब उन क्वेश्चंस को चुनोगे तब उसमें भी तो टाइम जाएगा, राइट? सो गो फॉर सेक्शन सी फर्स्ट. मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, सेलेक्ट द क्वेश्चंस वाइजली. यही चीज़ें होती हैं जो टाइम सेव करती हैं और हमें मैक्सिमम स्कोर करने में मदद करती हैं, राइट? नेक्स्ट थिंग इज व्हाट, स्किप द क्वेश्चंस यू डोंट नो अबाउट. आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता, फॉर एग्जांपल आपने सारे मॉड्यूल्स में से कुछ ही मॉड्यूल्स बहुत अच्छे से प्रिपेयर किए हैं, राइट? 7 to 8 मॉड्यूल्स आपने बहुत अच्छे से प्रिपेयर किए हैं, बहुत हार्ड कोर स्टडी की है उसमें और आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं उसके लिए. सो उन क्वेश्चंस को चुनो जिनके लिए आपने इतनी मेहनत की. फॉर एग्जांपल इकोलॉजी के एवोल्यूशन के क्वेश्चंस में आपने ज़्यादा स्पेंड किया था इंटरेस्ट लेकर, अच्छे से सारे क्वेश्चंस प्रिपेयर किए थे, डेल बायो के अच्छे से किए थे, बायो केम के अच्छे से किए थे, वॉट एवर, राइट? चॉइस आपके पास है तो उसी चॉइस के साथ जाना चाहिए जिसके बारे में आप जानते हैं बेहतर तरीके से. उन क्वेश्चंस को पढ़ने मत बैठ जाना जिनके बारे में आपको आइडिया नहीं है, राइट? लाइक फॉर एग्जांपल बायोइन्फॉर्मेटिक्स के क्वेश्चंस नहीं आते, सो व्हाई टू वेस्ट टाइम ऑन रीडिंग दैट काइंड ऑफ क्वेश्चंस. आप फर्स्ट लाइन पढ़ेंगे आपको समझ में आ जाएगा कि ये क्वेश्चन जो है इस वाले मॉड्यूल में से है. अगर आपका वो एरिया नहीं है, अगर आपका वो डोमेन नहीं है, अगर आपको वो चीज़ नहीं आती, प्लीज़ डोंट इवन रीड दैट क्वेश्चन, स्किप दैट क्वेश्चन. अल्टीमेटली 2-3 मिनट आपके उसमें भी वेस्ट होंगे, राइट? एंड ईच मिनट इवन ईच सेकेंड इज डैम इम्पॉर्टेंट इन दिस एग्जाम. फाइन, ऑलराइट. नेक्स्ट इज व्हाट, ट्राई टू अटेम्प्ट क्वेश्चंस इन विच ऑप्शंस आर इन कॉम्बिनेशन फॉर्मेट. हमेशा मैं बोलती हूँ, हमेशा हर वीडियो में बोलती हूँ, क्वेश्चन सॉल्व कराती हूँ तब भी मैं बोलती हूँ, प्लीज ट्राई टू अटेम्प्ट क्वेश्चंस जिसमें द ऑप्शंस आर गिवन इन कॉम्बिनेशन फॉर्मेट. फॉर एग्जांपल बहुत सारे क्वेश्चंस हमें ऐसे मिलते हैं जिसमें कॉम्बिनेशंस दे रखे होते हैं, ए एंड बी, बी एंड सी, सी एंड डी, लाइक दैट, राइट? सो वो क्वेश्चंस जो है वो ज़्यादा ईजी होते हैं. फाइन, बिकॉज देखो 4 स्टेटमेंट में से 1-2 स्टेटमेंट के बारे में तो आपको पता होगा, अगर वो गलत है तो ऑड ऑप्शंस ईजीली जो है वो कट डाउन हो जाते हैं. रदर देन सॉल्विंग वाला पार्ट टुक टाइम. अब उसमें क्या है कि 2-3 क्वेश्चंस, 2-3 ऑप्शंस जो होते हैं बहुत नियर बाय होते हैं, उसमें से एक ऑप्शन जो है आपको चूज़ करना पड़ता है. फॉर एग्जांपल आप सॉल्व करते चले जा रहे हैं, बीच में कोई न्यूमेरिकल प्रॉब्लम हो गई, एडिशन में कोई मैथमेटिकल प्रॉब्लम हो गई, तो वो आपका सारी जो मेहनत है वो वेन, दैट विल लॉस्ट आउट, राइट? सो बट इस तरीके के क्वेश्चंस में गलती की कम गुंजाइश रहती है. फाइन, और इजीली हम बहुत जल्दी सॉल्व कर लेते हैं इस तरीके के क्वेश्चंस, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में इस तरीके के क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, राइट? नेक्स्ट इज व्हाट, कीप एन आई ऑन योर वॉच. वॉच हमेशा अपने साथ लेकर जाना, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट.
उतार कर उसको अपने सामने रखो, उसको देखते रहो, अप्रॉक्सीमेटली 1.5 आवर में आपका सेक्शन सी कवर हो जाना चाहिए, राइट, बिकॉज सेक्शन बी और सेक्शन ए भी रिमेनिंग है अभी. फाइन, 1.5 आवर मतलब 10 to 15 minutes अप डाउन हो सकते हैं, डाउन तो नहीं हो सकते, अप ही होंगे, 1:45, राइट, 1 hour 45 minutes, दैट इज़ मोर देन सफिशियंट. मेक श्योर उतने टाइम में आप अपना काम जो है वो कर लें. नेक्स्ट, आफ्टर कंप्लीटिंग सेक्शन सी मूव टू सेक्शन बी, राइट, आफ्टर कंप्लीशन सेक्शन सी ए पर मत चले जाना. ए पर वैसे ही बच्चे ए को छोड़ देते हैं, अटेम्प्ट नहीं करते, दैट इज़ ऑल्सो अ बिग मिस्टेक. सेक्शन बी पर जाओ. बी में क्या है, डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं. अगेन वहाँ पर अगर कॉम्बिनेशन टाइप्स क्वेश्चंस हैं, गो फॉर दोज काइंड ऑफ क्वेश्चंस, राइट, और जितने भी क्वेश्चन आप मैक्सिमम अटेम्प्ट कर सकते हैं, गो फॉर दैट, राइट. प्लस वन मोर थिंग, सेक्शन सी में आपको हर हालत में 25 क्वेश्चंस यू हैव टू अटेम्प्ट. आपको अटेम्प्ट करने ही करने, डोंट गो फॉर 20, 22 और 23, नो. अपना माइंड इस तरीके से बनाना कि आई विल फॉर श्योर गो फॉर 25 क्वेश्चंस, राइट, बिकॉज दैट टू इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, राइट, बिकॉज कट ऑफ इंक्रीज हो रही है, आपको 25 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने ही चाहिए. फाइन, एट लास्ट सेक्शन ए पर आओ. कभी भी उसको छोड़ना मत, सेक्शन ए को. मैं हमेशा आपको बोलती हूँ, सी 6-7 क्वेश्चंस जो हैं वो बहुत ईजी होते हैं, और अगेन एंड अगेन वही क्वेश्चंस आ रहे हैं उसी फॉर्मेट. फॉर एग्जांपल, सीरीज़ वाले क्वेश्चंस आ रहे हैं, राइट, एक इस तरीके के क्वेश्चंस भी आते हैं जिसमें स्क्वायर दे रखे हैं, उसके अंदर और स्क्वायर्स दे रखे हैं, एंड यू हैव टू काउंट द टोटल स्क्वायर्स. उसके लिए भी ट्रिक्स आ दे है. ट्राइंगल दे रखा है, उसके लिए भी ट्रिक्स आ दे है. और या फिर सरफेस एरिया, वॉल्यूम, लाइक दैट क्वेश्चंस जो कि 10th क्लास में हमने पढ़े थे, राइट, कुछ लॉजिकल क्वेश्चंस. आई हैड मेड सम ऑफ द वीडियोस रिगार्डिंग सेक्शन ए, टिप्स एंड ट्रिक्स, प्लीज़ गो फॉर दैट, राइट. ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, 10 से 15 मिनट लगेंगे, और जब वो क्वेश्चन आप सॉल्व करेंगे अपने एग्जाम टाइम में, यू विल डेफिनेटली फील वेरी गुड, राइट, बिकॉज दैट टू मेक सेंस. उसमें भी जो है मार्क्स आपके आ रहे हैं. Try to attempt at least minimum I am saying 4 to 5 questions, right? वो आप easily कर भी लोगे, but do make sure कि उस at least उसके लिए आपके पास 20 to 25 minutes जो हैं वो बच जाएं. Fine? Alright. And all these things will lead to an outcome. That is what all these things will save your time if you use the time judiciously and wisely. Right? At last, a note to myself means a note to yourself. आप सबको अपने लिए अब स्टार्ट प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दिया होगा आपने, बिकॉज नोटिफिकेशन इज ऑलरेडी देयर, एंड 17 June इज द डेट फॉर द एग्जाम, नेक्स्ट अपकमिंग एग्जाम. सो प्लीज प्रैक्टिस एज मच एज यू कैन. Build your confidence, never lose your confidence. बेशक कोई कितना भी कहे कि एग्ज़ाम टफ होता है, एग्ज़ाम क्लियर नहीं होता, मैंने तो इतनी बार दिया, मेरा तो नहीं हुआ, उसमें ये आता है, उसमें वो आता है, नो, राइट. सुनो, दैट इज़ फाइन, सुनने में हमेशा फ़ायदा होता है, कुछ अच्छी बातें भी निकल कर आती हैं, बट द थिंग इज़ दैट हैव ट्रस्ट ऑन योर सेल्फ. दूसरे से नहीं हुआ, उससे नहीं हुआ, उससे नहीं हुआ, मैं क्या करूं, मैं तो कर सकता हूं, या मैं तो कर सकती हूं. इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस होना चाहिए, तभी चीज़ें सही वर्कआउट करेंगी, राइट. नेक्स्ट इज़ व्हाट, लर्न समथिंग न्यू एवरी डे. आई विल लर्न समथिंग न्यू एवरी डे. बेशक एक टॉपिक करो या दो टॉपिक करो, राइट, टाइम को मत छोड़ो, राइट, टाइम को बर्बाद मत करो. पूरे दिन में कम से कम आपने 2 से 3 घंटे भी, अगर मन नहीं कर रहा तो कोई भी एक टॉपिक, इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके बैठ जाओ. दैट इज़ ऑन वेरी सेफ लाइन, राइट. फॉर एग्जांपल, बोरिंग टॉपिक नहीं पढ़ना, इंटरेस्टिंग डेल बायो आप ले लीजिए, राइट. डेल बायो इज़ वेरी इंटरेस्टिंग, या जेनेटिक्स, जो भी आपको सब्जेक्ट अप्रोच करता हो, इंटरेस्टिंग लगता हो, गो फॉर दैट, राइट. सो इससे क्या होगा, एट लास्ट यू विल फील गुड. फाइन, अगर मेरा वो करने का मन नहीं था तो मैंने वैसा कुछ पढ़ लिया जो मुझे इंटरेस्टिंग लगा, मज़ा भी आया, कुछ नया भी सीखा, एंड दैट टू इज़ यूजफुल फॉर द एग्जाम टू. फाइन, नेक्स्ट इज़ व्हाट, नेवर लीव इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स. आपको इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स पता है,
बार बार एग्जाम्स में वो रिपीट हो रहे हैं, राइट. मैंने भी एक वीडियो बनाई हुई है इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स पे, क्योंकि एवरग्रीन टॉपिक्स हैं, हर हालत में वो आएंगे, केवल CSIR में नहीं और भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में फॉर श्योर दोज टॉपिक्स विल डेफिनेटली कम, राइट. बिकॉज वो क्या है, पूरे सब्जेक्ट का बेस है, आधार है, दैट विल डेफिनेटली कम. सो नेवर लीव दोज इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स. अगर आप उन इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स को छोड़ते हैं तो ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है, बिकॉज आपको ऑलरेडी पता था कि फ्रॉम दैट टॉपिक क्वेश्चन विल डेफिनेटली कम, स्टिल आपने छोड़ दिया, कोशिश ही नहीं करी उसको पढ़ने की. फाइन, सो नेवर लीव द इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स ड्यूरिंग योर प्रिपरेशन. नेक्स्ट इज वॉट, जो मैं पहले ही बोल चुकी हूँ, ट्रस्ट ऑन योर ओन पोटेंशियल. अपनी कैपेबिलिटीज पर ध्यान दीजिए, देखो आपकी कमी क्या है या फिर आपकी अच्छी बात क्या है, राइट. दूसरों की मत सुनो, जूनियर्स की, सीनियर्स की, क्लासमेट्स की, टफ है, नहीं होगा, लाइक दैट, नो नो, अ बिग नो फॉर दैट, राइट. हैव ट्रस्ट ऑन योर सेल्फ एंड नो योर पोटेंशियल. कहाँ तक अपना एक्सटेंड कर सकते हो. पोटेंशियल का मतलब ये भी है कि आपकी क्षमता कितनी है. आज एक घंटे सी देखो, अगर आप पहले स्टार्ट करोगे पढ़ना, नहीं मन लगेगा पढ़ने में. हाफ आवर, 1 hour, 2 hour, 3 hour, 4 hour, जो बहुत ज़्यादा स्टूडियस बच्चे नहीं हैं, आई एम टेनिंग फॉर दैट दोज गाइज, राइट राइट. सो बट धीरे धीरे क्या है, पोटेंशियल इंक्रीज होगा. अब वो पोटेंशियल इंक्रीज तभी होगा जब आपके अंदर ट्रू पैशन होगा उस चीज़ को कैरी ऑन करने का. एक्सटेंड करते जाओ, जितनी लिमिट है आपकी, गो फॉर दैट, राइट. नेवर लाई टू योर सेल्फ. दूसरों से बोल दिया, मॉम डैड से बोल दिया, पढ़ लिया मैंने तो, मैंने आज इतना पढ़ा, या फिर बुक खोल के बैठे हैं एंड वर्किंग ऑन सोशल साइट्स और लाइक इंटरनेट, लाइक दैट, कोई फ़ायदा नहीं है. बी ऑनेस्ट टू योर सेल्फ, अपनी लाइफ के साथ, अपने करियर के साथ क्या कर रहे हो, पे अटेंशन टूवर्ड दैट, राइट. बिकॉज अल्टीमेटली दिस लाई टू योर सेल्फ विल डिस्ट्रॉय योर सेल्फ ओनली, विल डिस्ट्रॉय यू ओनली, राइट. बाकी किसी का कोई फायदा या नुकसान नहीं होगा. यू विल अल्टीमेटली लूज द थिंग्स, राइट. ट्रेन योर सेल्फ एवरी डे, राइट. ट्रेन का मतलब देखो, सिर्फ ऐसा नहीं है कि आप चीज़ें नहीं, नई कुछ चीज़ें सीख रहे हैं, राइट. सीख रहे हो आप चीज़ें, जितना मैक्सिमम उन चीज़ों में से आप सीख सकते हो, अटैम्प्ट करने का तरीका आप सीख सकते हो, अपनी गलतियाँ, आपको अपने माइंड को ट्रेन करना है कि मैंने लास्ट टाइम ये गलती दोहराई थी, या मैं अपने नॉर्मल कॉलेज के एग्जामिनेशन में ये गलतियाँ दोहराता हूँ या दोहराती हूँ. आई विल नेवर गोना डू दैट, राइट. सो ट्रेन योर माइंड इन दैट वे, राइट. एंड एट लास्ट बट नॉट द लीस्ट, नेवर गिव अप. यू विल डेफिनेटली गोना सक्सीड दिस टाइम. ऑल द वेरी बेस्ट टू यू. यू आर द बेस्ट, यू कैन एंड यू विल. Thank you so much and good luck. In case you need any kind of help regarding this exam, regarding the preparation strategies, regarding any kind of book you want, you can download it from there. Else you can text me on my Facebook official page so that I can search your desired book in my database and can provide you that book if I am having that book, right? And other queries too, you can text me here. And don't forget to subscribe on this video in the, on this YouTube channel, so that whenever I upload a new video you came to know about that. And see, one more thing I would like to say, that ki all I am doing is just to help you guys, right. Mera usme koi profit nahi hai. I'm just trying to make the things easier for you. जो चीज़ें मेरे लिए टफ थी, जो चीज़ें मेरे टाइम में मुझे टफ लगी, या जो चीज़ों से मैंने सीखा, एक्सपीरियंस लिया, आई एम जस्ट ट्राइंग टू शेयर दोज एक्सपीरियंसेस, दोज स्ट्रेटजीज, दोज नॉलेज, दैट नॉलेज विद यू, राइट. रेस्ट इज अप टू यू कि आपको क्या करना है, राइट, एंड कैसे जो है वो कैरी ऑन करना है. थैंक यू सो मच वंस अगेन एंड गुड लक. Thanks for watching our video. To subscribe on our channel, please press the subscribe button given below the video. And for regular updates and notification, don't forget to press the bell icon. For more information, query, do like my Facebook page and the link is given below. Thank you so much, guys.
God bless you. Bye-bye. Take care.